शनगढ में मॉक ड्रिल, बजा खतरे का सायरन। एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर एयर स्ट्राइक की सूचना, पाकिस्तान की तरफ से हमले की सूचना। राहत और बचाव दल पहुंचे एयरपोर्ट, आगजनी पर काबू पाने की कोशिश, घायलों को भिजवाया जा रहा हॉस्पिटल। फायर ब्रिगेड, नागरिक सुरक्षा दल और पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंचे। भारत सरकार की तरफ से की जा रही मॉक ड्रिल। उपखंड अधिकारी निशा सहारण, एडिशनल एसपी ग्रामीण दीपक कुमार, एयरपोर्ट डायरेक्टर सीयू सिटी एप्स अभिषेक सहित गांधीनगर थाना प्रभारी संजय शर्मा, फायर इंचार्ज रामप्रसाद चौधरी सहित बड़ी संख्या में अधिकारी रहे मौजूद।